गर्मियों में पाए जाने वाले 3 ऐसे भारतीय फल जिन्हें आपको जरूर खाना चाहिए। पहला, जामुन। इसका स्वाद तीखा और मीठा होता है। गर्मियों में पाया जाने वाला यह फल बेहद फायदेमंद है। इसमें भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो शरीर को विषैले तत्वों से मुक्त करने में मदद करता है। दूसरा, वाटरमेलन। यह गर्मियों का सबसे पसंदीदा फल है जो स्वाद में मीठा और वाटरी होता है। इसमें पानी और विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो शरीर को हाइड्रेट रखता है। तीसरा, शहतूत। यह कमाल का फल है जिसमें विटामिन सी, आयरन, पोटेशियम, विटामिन ई और अन्य मिनरल्स से भरपूर होता है। गर्मियों में यह शरीर को ठंडक और पोषण देने वाला बेहतरीन